एक और रेप केस। मालेगांव की 3.5 साल की छोटी सी बच्ची, 3.5 साल की बच्ची जिसे भी रेप का मतलब भी नहीं पता। अब नहीं बचाएंगे बेटी। जो सिर्फ रेप ही नहीं किया गया, बड़े पत्थर से उसका सर कुचल के मार दिया गया। ये कोई पहला केस नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान में 86 रेप केस होते हैं। ये सिर्फ 2 दिन की चिंगारी है। करना है तो कुछ ऐसा करो, सजा ऐसी दो कि कोई रेप करने की सोचे भी तो उसकी रूह कांप जाए। भेष बदल नर का